हेलो दोस्तों। तो दोस्तों आज की ये वीडियो जो होने वाली है ना, ये होने वाली है कीबोर्ड के ऊपर। इसमें हम वीडियो में करने वाले हैं क्वांटम कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग, जो कि मार्केट में बहुत ज्यादा अच्छा कीबोर्ड है दोस्तों, एक बजटेबल प्राइस में। इस वीडियो में शायद थोड़ी सी आपको हेल्प मिले एक बजटेबल कीबोर्ड खरीदने में, कि आपको खरीदना चाहिए क्वांटम का कीबोर्ड या नहीं, एंड अगर आप कीबोर्ड खरीदने की सोच रहे हैं तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मेरा नाम है संदीप और आप देख रहे हैं टेक्निकल संदीप। लेट्स बिगिन। तो गाइज ये तो हमारी हुई क्वांटम की छोटी सी एक सिनेमैटिक वीडियो। अब हम बात कर लेते हैं गाइज इसकी प्राइसिंग की। तो इसकी प्राइसिंग गाइज मात्र आपको 300 के अंदर अंदर मिल जाएगी। मेरे को ये अभी पड़ा जो है कीबोर्ड, ये पड़ा है 250 का पड़ा है, यानी 250 रुपये का पड़ा है। बाकी अब इसको मैं आपको इस वीडियो में खोल के दिखा देता हूँ, इसमें हमें किस तरीके का मटेरियल मिला है एंड कितनी लंबी इसकी वायर मिली है एंड इसके अंदर का दिखने का डिजाइन कैसा है एंड लोगो कैसा है एंड किस तरीके का दिखने में है ये। तो इसके फटाफट मेरे भाइयों इसकी हम ओपनिंग कर लेते हैं एंड देखते हैं हमारा कीबोर्ड ये क्वांटम का कैसा है अंदर से दिखने में। तो फटाफट इसको मैं आपको खोल के दिखाता हूँ सबसे पहले। तो अब इसको हम फटाफट ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ से हम देख लेते हैं कहाँ से ओपन होगा। मुझे लगता है गाइस ये यहाँ से ओपन होगा, तो यहाँ से हम इसे फटाफट ओपन कर लेते हैं एंड कुछ इस तरीके से इसमें दे रखी है पैकेजिंग। इसकी पैकेजिंग की बात करूँ तो दोस्तों इसकी बिल्कुल सिंपल पैकेजिंग दे रखी है हमें, इजी टू ओपन है एंड यहाँ पे देख सकते हैं गाइस हमारा कीबोर्ड हो चुका है ओपन। तो दोस्तों मेरे हिसाब से तो इसकी सिनेमैटिक लुक मुझे एकदम बढ़िया लगा, गजब लुक में दे रखी है, मस्त एकदम शाइनी भी दे रखी है। तो मैं इसे आपको पन्नी हटा के दिखा देता हूँ एंड वायर के साथ पन्नी भी दे रखी है। बाकी दोस्तों आप इसकी पन्नी भी यूज़ कर सकते हैं, आपकी कीबोर्ड में मट्टी वगैरह ना जाए तो पन्नी लगा के भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी आप इसकी कीबोर्ड की शाइनिंग देख लीजिए, लोगो देख लीजिए एंड इसकी वायर की बात करूँ तो इसकी वायर समथिंग 1 मीटर एंड 1.5 मीटर की होगी एंड बाकी आप कीबोर्ड तो देख ही रहे होंगे एंड इसके साथ में हमें लोगो भी दे रखा है, आप लोगो देख सकते हैं एंड शाइनिंग भी आप देख सकते हैं कीबोर्ड की काफ़ी ठीक ठाक है एंड बिल्कुल लोगों के साथ है। एंड लाइटिंग की बात करूँ दोस्तों, आप इसे ओपन करेंगे तो आपको साइड में लाइटिंग दिख रही होंगी, लेफ्ट राइट साइड में इसकी। तो ये हमारी एक लाइट जलेगी जब आप इसको कनेक्ट कर लेंगे अपने लैपटॉप या पीसी से एंड बाकी कीबोर्ड आप देख सकते हैं, कीज भी इसकी साइड से स्मूथ ही है गाइस एंड बट एक चीज़ बताना चाहूँगा, पहले बहुत ज़्यादा स्मूथ होती थी बट अब थोड़ा इनने डिजिटली करके, पहले क्या होता था कि इनकी कीज तो थी बिल्कुल इजीली प्रेस होती थी बट इनने थोड़ा अपडेट किया है तो इनकी कीज थोड़ी हार्डली प्रेस होती है। तो बाकी तो अच्छा ही कीबोर्ड है गाइस, अगर टाइपिंग वगैरह प्रैक्टिस करना चाहते हैं एंड अपना किसी टाइपिंग वगैरह की आप कोई भी ऑफिस का वर्क करना चाहते हैं तो इस कीबोर्ड में आप जा सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से एंड टाइपिंग प्रैक्टिस के लिए हो गए एंड नॉर्मल यूज़ के लिए आप इस कीबोर्ड को परचेस कर सकते हैं मेरे हिसाब से गाइस। एंड बाकी गेमिंग के लिए मैं इसको आपको रेफर नहीं करूँगा, गेमिंग के लिए ठीक नहीं रहेगा। एंड बाकी कीबोर्ड की मैं बात करूँ दोस्तों, बिल्कुल एकदम मस्त कीबोर्ड है, 1.5 मीटर की इसकी वायर है एंड देखने में पीछे से भी आपको दिखा देता हूँ, काफ़ी अच्छी तरीके से पैकेजिंग हो रखी है, इसकी स्क्रू कस रखे हैं अच्छे से एंड मुझे इसकी 6 मंथ की वारंटी भी मिली है एंड बट ये वारंटी कोई काम की नहीं होती कि कोई भी सर्विस सेंटर लेके नहीं जाने वाला। एंड कुछ इस तरीके का मुझे इसको टेबल पे अटैच करने के लिए, रखने के लिए होल्डर भी दे रखे हैं एंड स्क्रू आप वगैरह देख सकते हैं एंड तो इसे मैं क्लोज कर लेता हूँ एंड ये हमारा क्वांटम का कीबोर्ड है गाइज, जो कि है बजटेबल प्राइस में मुझे मिला है 250 रुपये का, यानी 250 रुपीज़ का। बाकी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से। आई होप मेरे भाई वीडियो आपको पसंद आई होगी एंड मैं बस यही कहना चाहूँगा इस कीबोर्ड के बारे में, अगर आप सस्ते में अच्छा कीबोर्ड लेना चाहते हैं एंड काफ़ी दिन तक चले एंड बाकी टाइपिंग स्पीड तेज करने के लिए लेना चाहते हैं एंड छोटे मोटे वर्क को लेना चाहते हैं तो दोस्तों आप इसको ले सकते हैं। एंड गेमिंग की मैं बात करूँ तो गेमिंग में आपको मैं इस कीबोर्ड को प्रेफर नहीं करूँगा दोस्तों एंड बाकी आप छोटे मोटे काम के लिए आप इसको ले सकते हैं एंड मेरे हिसाब से काफ़ी बेस्ट कीबोर्ड है।
अपने पर्सनल यूज के लिए। अगर आप कीबोर्ड में अपने लैपटॉप का की यूज नहीं करना चाहते तो इस कीबोर्ड को आप खरीद सकते हैं की यूज करने के लिए। बाकी दोस्तों